यस निखिल, तुम लोगों ने ये आवाज सुनी? हाँ, लगता है सस्पेंस का सिग्नल है। चल देखते हैं क्या हुआ। पुलिस बुलाए, क्या पता कुछ सीरियस हो। निखिल पहले इन्वेस्टिगेशन तो करते हैं। यस चल, डिटेक्टिव मोड ऑन, लेट्स गो। मैं यहीं रुक के देखता हूँ, कोई प्रॉब्लम हुई तो मुझे कॉल करना। अरे बाबा तू यहीं रुक, हम देख लेंगे। चुपके से देखते हैं क्या चल रहा है। वो आवाज किस तरफ से आई थी? लगता है संजय भाई के अपार्टमेंट में से। संजय भाई, सब ठीक है? हमने कुछ आवाज सुनी थी। वो मेरे पोट का डब्बा गिर गया था, तुम लोगों की ना आवाज लगा। सब ठीक है। अरे हम तो बस देख रहे थे सस्पेंस का केस सोल्व हो गया कि नहीं। हाँ चलो टेंशन मत लो। चल निखिल को बताते हैं कोई डेंजर नहीं था। मिस्टर वर्मा, आपको कल रात को कोई अजीब सी आवाज सुनाई दी थी? हाँ? कुछ नहीं सुना। क्या बेटा सब ठीक है ना? लगता है हम लोगों को ये आवाज सुनाई दी थी और किसी को नहीं। शुक्रिया मिस्टर शर्मा, हम बस चेक कर रहे थे। तू क्या डिटेक्टिव की जगह छुपन छुपाई खेल रहा है? कुछ नहीं, मैं सिर्फ श्योर कर रहा था कि तुम लोग सेफ हो या नहीं। वैसे मुझे लगा ही था कुछ फनी ही होगा। अरे बेसमेंट में कुछ अजीब लग रहा है, चल देखते हैं। संजय भाई, अगर भूत मिल गया तो? ये कोई टीवी शो का ऑडिशन नहीं है। अगर भूत ने पिज्जा खा लिया तो? भूत और पिज्जा? मेरा दोस्त भूत होता तो वो भी फूडी ही होता। देखिए बुक्स चेक करते हैं। ये क्या वाफल? और ये फ्रेश कैसे है? यस, और बेसमेंट में, मतलब यहाँ किसी ने मास्टर शेफ खोल रखा है। लगता है ये बुक्स किसी नेबर ने छोड़ दी होगी। आज का केस तो सोल्ड है और पार्टी भी बनती है। तो सस्पेंस का रिजल्ट ये है कि हम गू खा रहे थे और किया। हाँ, हमने पूरा बिल्डिंग सर्च किया और हमें टट्टी के अलावा कुछ नहीं मिला। नेक्स्ट टाइम मिस्ट्रीज वो सोल्व करेंगे जो ज़्यादा चैलेंजिंग हो। हाँ फन भी चाहिए, वरना ऐसे गांडुओं का क्या फायदा। हाँ लेकिन अगला सस्पेंस भूतिया ना हो तो अच्छा है।